हेलो गाइस, इन्फो पॉइंट्स की आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि आप अपना स्नैक वीडियो अकाउंट कैसे परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। तो इसके लिए चलते हैं स्नैक वीडियो ऐप के अंदर। और ये हम स्नैक वीडियो ऐप के अंदर आ चुके हैं। उसके बाद आपने ये अपना प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद ये आपको ऊपर सेटिंग का ऑप्शन नजर आएगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये हेल्प सेंटर नजर आएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है आपने। उसके बाद आपको अदर क्वेश्चंस का ऑप्शन नजर आएगा, उसके ऊपर क्लिक करना है आपने। उसके बाद ये आप देख सकते हैं हाउ टू डिलीट माय अकाउंट, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद ये नीचे अनरिजॉल्व्ड आ रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। देन ये आप देख सकते हैं ये फीडबैक का ऑप्शन आप गया है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद फाइनली आप देख सकते हैं कि आपको डिलीट माय अकाउंट का ऑप्शन आ चुका है, तो आपने डिलीट माय अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देन आप इन ऑप्शंस में से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। सो मैं इधर अदर रीजन सिलेक्ट कर रहा हूँ एंड देन आपने कंफर्म कर देना है। ये आप देख सकते हैं कि विद इन 30 डेज आपका अकाउंट जो है वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा, तो आपने कंफर्म कर देना है। ये आपका अकाउंट परमानेंटली जो है स्नैप वीडियो ऐप से अकाउंट से डिलीट हो चुका है। ठीक है, तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग इन्फो पॉइंट।